देवरी घाट शिमला जिले नावर टिक्कर में स्थित है। यह क्षेत्र अपनी प्राकृतिक सुंदरता के लिए जाना जाता है। देवरी घाट की विशेषता इसकी हरी भरी हरियाली, शांत वातावरण और हिमालयी पर्वतों का दृश्य है। यह एक शांतिपूर्ण और शांत स्थान है जो उन लोगों के लिए आदर्श है जो शहरी जीवन की हलचल से बचना चाहते हैं। आगंतुक पैदल यात्रा, प्रकृति भ्रमण और फोटोग्राफी, विशेषकर सूर्योदय और सूर्यास्त को कैमरे में कैद करने जैसी गतिविधियों का आनंद ले सकते हैं। देवरी घाट विशेष रूप से समर्स और बर्फ में आकर्षण का केंद्र बिंदु है।